वहाँ से चूज़े निकाल कर फिर हम इनको यहाँ पर रखते हैं। इस जगह की थोड़ी सफाई होने वाली है, आज रात को सफाई हो जाएगी। ये चूज़े देख लें, ये 20 दिन के चूज़े इसके अंदर, मुर्गी के भी हैं और बटेर के भी हैं। इनके अंदर पानी का और खाने का बर्तन रखा हुआ है। यहाँ से निकालेंगे फिर यहाँ आ जाएंगे। ये है 1 महीने का पट्ठा जो हम सेल करते हैं। इसमें एक चकोर का बच्चा भी नज़र आ रहा है, ये चकोर का बच्चा, ये भाई ये। उसके बाद आ जाएंगे, ये हमारे ब्रीडर्स हैं। वो चकोर था, ये चांद चकोर है। ये चांद चकोर कैलिफोर्निया का बटेर भी इसके अंदर एक पेयर में। ये चांद चकोर है, कोयटा वाले बोलते हैं इसको, और अक्सर ये उधर होता है KPK में। और उसके बाद ये हमारे हैं ब्रीडर बटेर। ब्रीडर बटेर के हम आपको अंडे दिखाते हैं भाई। ये ब्रीडर बटेर के पेट में आ गए, ये भी अंडे कलेक्ट करेंगे। ये भी अंडे, पानी का बर्तन खराब हो गया, पानी बाहर निकाल दें। ये हमने अभी इनके अंडे उठाएंगे। अगर आगे जाएंगे तो बहुत सारे अंडे होंगे, बीच बीच में पड़े होंगे। ये इनके अंडे हैं जो मैं इनकी बोतल में अभी सारे निकाल के फिर रख देंगे। सही है, इसमें कुछ स्टार्टर हैं, कुछ अभी स्टार्ट होंगे। ये इनके छोटे छोटे केज बनाया हुआ है, जैसे इनके अंदर ये सुकून से रह सके। ये पूरा सेटअप है। ये ब्रीडर आ गए, ये चकोर आ गए, ये पट्टे आ गए, ये चूज़े आ गए, अलग अलग इनके केज बने हुए। ये एक बटेर जो है ये बाहर निकल गया मेरे केज खोलने की वजह से। इसको पकड़ो और ये केज खोलो, उसके अंदर डाल दो। फार्मी बटेर है, ज़्यादा उड़ नहीं सकता।